गाइस ये है नई वाली हिमालयन 450, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं भाई, बिल्कुल लेटेस्ट वाली है। इसको अभी मैंने राइड किया कम से कम 50-60 किलोमीटर बाइक को राइड करके आया हूँ। एंड आप लोग इसके फ़ैन की आवाज़ सुनिए, बाइक बहुत ज़्यादा गर्म हो रही है इस टाइम। बिल्कुल नई वाली हिमालयन है, अभी भी लोग ला के खड़ी करी है अगर आप लोग इसकी आवाज़ सुनिए। भाई बहुत मस्त भागती है, बहुत बढ़िया बाइक है। सस्पेंशन शोवा का सस्पेंशन दिए जो कि सुपर बाइक्स के अंदर आते हैं, मतलब पूरी गेम चेंजर बाइक है। लेकिन ये चीज़ मुझे थोड़ी सी अच्छी नहीं लग रही। हालांकि ये भी कूलिंग फंक्शन ऐसा कूल कर रहा है भाई, बाइक को बहुत ज़्यादा गर्म हो रही है बाइक, लेकिन आप लोग आवाज़ सुनिए।